क्या आप जानते हैं ये बच्चे इस जंगली चीता के बिल्कुल सामने बैठे रहते हैं, लेकिन फिर भी ये चीता इन पर हमला नहीं करता है क्योंकि इनके बीच में एक शीशे से बनी हुई मोटी दीवार लगी होती है। लेकिन ये शीशे की दीवार जानवरों के हमले से कभी कभी टूट भी जाती है। तो आखिर इसके टूटने पर आसपास के लोगों का क्या हाल होता है, चलिए जानते हैं। दोस्तों, ऐसे ग्लास शेर के पिंजरे के बाहर भी लगाए जाते हैं। शेर इंसान को देखकर पहले तो घात लगाता है और फिर हमला करता है, लेकिन शीशे की वजह से आगे नहीं बढ़ पाता है और बार बार अपने पैरों को शीशे पर मारने लगता है। इस शीशे की दीवार का इस्तेमाल चिड़ियाघर में इसलिए करते हैं क्योंकि इससे लोग जानवरों को करीब से देख पाते हैं और इनकी पूरी सुरक्षा भी रहती है। लेकिन ये इतने मजबूत होते हैं जिनके आज तक पूरी तरह टूटने की घटना सामने नहीं आई है। लेकिन कई बार बंदरों की शरारतों की वजह से इनमें दरारें आ जाती है जिनको बाद में उतारकर दोबारा बदल दिया जाता है।